तितली बाबा लहिदा उछाल लेकिन कसम से इतने देखो बेचारे सबके पेट में दर्द हो गया। कसम से इतनी अच्छी कमर तो वाकई यार कोई नहीं चला सकता। लेकिन अब मैं कह रही हूँ क्या ये कमर इधर देखो ऐसी लड़की मिली है दीवानी में, ऐसी लड़की मिली है दीवानी हम तो भर देवे भूसा तुमको बताता हूँ जनाब, सामने वालों बात ये उस वक्त की तुमको बताता हूँ जनाब। देखिए बहुत दिन से मैंने ऐसे गाने गाए नहीं, छोड़ दिए थे, मगर सद्दाम अद्दाम ये कमेटी वाले हैं, डंडे से काम इस दौर में नहीं चलता है ना। हाँ या बम बम है बम, हाँ फट जाएगा बम। हाँ वाकई बम तुम चलाओ, बम फटेगा ये उड़ते, मिसाइल हम चला देंगे। पूरी दुनिया को उड़ाने का इरादा नहीं, सिर्फ तुमको नहीं, तो मैं नहीं उड़ूंगी। नहीं उड़ोगी? पक्का ही नहीं उड़ोगी? अच्छा शादी जब हो जाए फिर भी नहीं उड़ोगी? नहीं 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 नहीं। हाँ फिर क्या करो? उड़ेंगे, तुम्हारे दिल में आकर घुस के बैठेंगे। हाँ हम तुम्हारे दिल में घुस जाएंगे। हाँ बात ये नहीं, बिल्कुल
की। तुम हमको पैसे नहीं दे रहे हो। ये भाई मेरी ना ले, इन्हीं की ले। नहीं फोटो मेरी ना लो भैया, भाई 50 करोड़ फोटो इधर ही ले। बात ये उस वक्त की तुमको बताता हूँ जनाब, जब ये निकला करती थी सड़कों पे होके बेनकाब। उम्र थी 16 बरस की, रुख पे भोलापन भी था। इस तरफ चढ़ती जवानी और अल्हड़पन भी था। बन संवर के थी ये एक शोरूम के अंदर खड़ी। क्या मेरी नजरें रात में निकला न करो रूप की रानी। रात में निकला न करो रूप की रानी। अस्सलाम वालेकुम नानी। वालेकुम अस्सलाम बेटे। हाँ कहाँ लेटे? चल झूठे। चल झूठी हैं? सब काम जब पूरे हो गए सब फूटी। नहीं गोरा हुआ है। हाँ क्या बात है, गोरे तो हम रहेंगे। हाँ हाँ देखो इन्होंने बोला काला कौवा तो मैंने बोला नहीं वो गोरे कौवा है ना। सही बात। हाँ गोरा। चमकते लब सितारों से छीन लाए हैं। ए भाई चमकते लब सितारों से छीन लाए हैं। हम आसमां से गजल की जमीन लाए हैं। शिकार करने का मजा आएगा आज की रात। हमारे सद्दाम भाई कबूतरी हसीन लाए हैं। लड्डू 4 कचौड़ी। हेलो हेलो एक पल को कैसे तुझे छोड़, एक पल को कैसे तुझे छोड़ दूं तन्हा। एक पल को कैसे तुझे छोड़ दूं तन्हा। एक पल को कैसे तुझे छोड़ दूं तन्हा। तुझे छोड़ किसी सौतन से पाला ना पड़ी जा।
तुम जो भी कहोगे हम बैठे मैं कैसे ही बोलेगा। हाँ चाहे जितना कहते हो। लेकिन ये ऐसे नहीं बोल रहे हैं, माइक के ऐसे बुला रहे हैं। जब ये बोला करे तो खोल दिया करो इनकी। हाँ खोलो, इनकी भी खोलो, इनकी थोड़ी कम खोलो। ये नहीं मेरी खुली है, मेरी बचपने से खुली है। लेकिन सुनो, अंगड़ाइयाँ लेती हो जो मजदूर, वो आवाज तो आती है शोर से। अंगड़ाइयाँ लेती हो मजदूर से, वो आवाज तो आती है शोर से। हाँ सदा साहब आप भी सुनो, और अली मीडिया आप भी सुने। शरीफ जी मेरी फोटो को सीने से चिपका ले मैं तो कब से हूँ रेडी चिपका साला बहुत जल्दी हगने जा रहा है। अल्लाह करे इनकी आँख मिला ले घुंघटा, मिला ले घुंघटा, मिला ले घुंघटा। सही है, चलने आवाज बढ़ा दो। हाँ क्या बात है, अभी
वाले चचा दोनों आंखें मार रहे थे अंगूठा उड़ के। हाँ चचा। वो फिल्म देखी थी, गाना सुना था गमछा बिछाई के। हाँ यही सैया जी